सो एक दिन पॉम्फ्रेट फिश खाने मैं पहुंच जाता हूँ चांदनी चौक, बट यहाँ पे इतनी पब्लिक देख के मेरी हालत खराब हो जाती है। और इस भीड़ के बावजूद भी मैं ढूंढ लेता हूँ पॉम्फ्रेट फिश खाने का ठिकाना। ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं ऑर्डर कर देता हूँ एक पॉम्फ्रेट फिश, जो कि मुझे मिलता है 300 रुपीज का। वैसे ये फिश मुझे काफी गर्म सर्व की गई होती है, जिसका एहसास मुझे थोड़ा लेट होता है। अब इतनी गर्म फिश में से मैंने एक पीस निकाला ही होता है, तब तक मेरे साथ कुछ ऐसा हो जाता है। फिर दुख भरे दिल के साथ मैं इस फिश का दूसरा बाइट ट्राई करता हूँ। ये फिश इतना जूसी और फ्रेश होता है और खाने में इतना डिलीशियस होता है कि इसको खत्म करते मैं एक और ऑर्डर कर देता हूँ। इतना खाने के बाद कुछ ठंडा तो बनता था, तो इस लाइम सोडा को पीने के बाद और शॉर्मा को खाते हुए मैं निकल लेता हूँ अपने घर।